तो और भाई क्या हाल चाल, कैसे हो आप सभी लोग। मेरा नाम है अविनाश, आप देख रहे हो अविनाश प्रोडक्शन। तो यार ऑलरेडी मैंने वीक 2 के मिशंस के ऊपर काफ़ी सारी वीडियो बना के डाल रखी है, नहीं देखी तो जाके यार उनको भी देख लीजिए। तो यार इस वीडियो में हम बात करने वाले इस मिशन के बारे में, आप इसको देख सकते हो, किल 20 एनिमी इन पोचंकी विद असॉल्ट राइफल। तो यार सबसे पहले आपको मतलब किल 20 हिंदी में समझा देता हूँ। तो यार आपको 20 एनिमी को किल करना है, वो भी पोचंकी के अंदर, और मतलब असॉल्ट राइफल्स के साथ, ठीक है। तो यार सबसे पहले आपको जानना जरूरी है असॉल्ट राइफल कौन सी होती है। तो यार असॉल्ट राइफल जैसे कि आपको M16 हो गई और आपका M416 हो गई, AKM स्कारल। तो ये जो नॉर्मली सी गन है, नॉर्मल गन जो आपको मिल जाएंगी PUBG मोबाइल के अंदर, जो कि पोचंकी के अंदर मिल सकती है, ठीक है। तो यार अब आपको करना क्या है, तो यार उसके लिए आपको मैं एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप 20 एनिमी को किल कर पाओगे 2 या 3 मैचों के अंदर, ठीक है। तो यार उससे पहले आपको करना क्या है, जो नीचे लाल वाला बटन दे रखा होगा उसको दबा दो, मतलब सब्सक्राइब कर दो और प्रेस कर दो उस बेल आइकन को, ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो यार मतलब अब आ जाते हैं सबसे पहले ट्रिक के ऊपर। तो यार ट्रिक कौन सी यूज़ करनी है, आपको यार सर्वर चेंज करके खेलना है, ठीक है। अगर आप एशिया में खेलते हो तो यार आपको जो मतलब एनिमी मिलने वाले वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, मतलब बहुत हार्ड मिलेंगे, और जो आपको किल कर देंगे। और मतलब पोचंकी के अंदर तो ये मान लो कम से भी कम स्क्वाड आती है आजकल, जब सब बंदे जॉर्जोपोल या फिर कहीं और चले जाते हैं, मिलिट्री बेस नोवो वगैरह, ठीक है। तो यार पोचंकी के अंदर किस तरीके से आप कंप्लीट कर लोगे मतलब इस मिशन को। तो यार सबसे पहले आपको करना है मतलब सर्वर चेंज करके खेलोगे, ठीक है। आपको लगा लेना है मिडल ईस्ट लगा लेना है, या फिर यूरोप वगैरह कोई सा भी और दूसरा सर्वर खेल लोगे, बट एशिया मत खेलना है, ठीक है। और यार आपको जब तक बोटों की लॉबी नहीं मिलती देखने के लिए, और यार आपको 2 चीज़ों का और ख्याल रखना पड़ेगा। पहली बात, एक बॉटों की लॉबी होनी चाहिए, उससे आपको ऐसा होगा जो पोचंकी के अंदर आप जंप करोगे तो यार वहाँ पे बॉट काफ़ी सारे आ जाएंगे, 5-7 इकट्ठे हो जाएंगे, कम से कम इतने तो हो जाएंगे, ठीक है। और आपको एक चीज़ का और गौर करना है, जो मतलब एरोप्लेन जाएगा आपका पोचंकी के पास से जाना चाहिए यार, ताकि आप पोचंकी के अंदर कूद पाओ, ठीक है। तो यार मैंने भी इस वीडियो में काफ़ी सारे मतलब बॉटों को किल कर दिया, और 1 या 2 बंदे रियल भी आ गए थे, मैंने उनको भी किल कर दिया यार। तो उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बाद मैंने यार सुसाइड कर ली, ताकि यार वो मैच मेरा फिनिश हो जाए। और मैंने खेला था सोलो, ताकि यार मेरा मैच फिनिश हो जाएगा और मैं नेक्स्ट मैच में फिर से रेंगल में जाऊंगा और पोचंकी में कूदूंगा। यही 2 या 3 मैचों में करूंगा तो यार मेरे 20 किल हो जाएंगे। तो यार मैंने इस मैच में 20 किल नहीं, मतलब 7 किल कर दिए थे, ठीक है, वो भी पोचंकी के अंदर। तो यार पोचंकी के अंदर मतलब सिर्फ पोचंकी के अंदर ही मैंने 5 या 10 मिनट खेला था, तो मैंने यार 7 किल कर दिए थे, ताकि यार जितने भी बंदे बॉट वगैरह होते हैं वहाँ पे जितने भी उतरते हैं मैंने सभी को किल कर दिया था। तो यार आप भी बहुत ही आसानी से कर दोगे। तो यार मैं अब आपको दिखा देता हूँ मैंने किस तरीके से वो किल कर दिए थे। तो यार जैसे कि आप सभी लोगों ने देख ही लिया होगा, मैंने यूरोप या फिर मिडिल ईस्ट में कोई भी मतलब आप सर्वर लगा लीजिए, मिडिल ईस्ट एशिया के अलावा कोई भी सर्वर आप खेलोगे तो थोड़ी पिंग हाई मिलेगी, बट यार आपका काम हो जाएगा। बट और आपको रेंगल मैच लगाना है, ताकि यार आप पोचंकी के अंदर कूदो और 5 से एरोप्लेन जाए। तो यार यही आपको ट्रिक को यूज़ करना है, मतलब सर्वर चेंज करके खेलना है, ठीक है। तो यार बॉटों की लॉबी आएगी तो आसानी से आप बॉटों को ज़्यादा से ज़्यादा किल कर दोगे पोचंकी के अंदर ही, ठीक है। आपको पोचंकी के अंदर ही रहना है, कहीं बाहर नहीं जाना, ताकि यार आप बॉटों को और यार फायर करते रहना, ठीक है। तो इससे ऐसा होता है बॉट जो आसपास के होते हैं वो सब पोचंकी के अंदर ही आ जाएंगे, ठीक है। तो बस यही छोटी सी ट्रिक को आप यूज़ करोगे तो आपका मिशन कंप्लीट हो जाएगा 2 या 3 मैचों के अंदर, ठीक है। तो बस यार इतना सा आपको इस काम करना है इस मिशन के लिए, ठीक है। तो उससे पहले यार अगर आप वीडियो को पसंद कर रहे, मतलब वीडियो पसंद आ गई तो यार वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना, और साथ ही यार वो नीचे लाल वाला बटन दे रखा होगा उसको दबा दो, प्रेस कर दो, सब्सक्राइब कर दो, कुछ भी करो यार मेरे को सब्सक्राइब हो जाना चाहिए, ठीक है। और साथ ही प्रेस कर दो उस बेल आइकन को, ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे, जो और भी मिशंस के ऊपर मैं वीडियो डालने वाला हूँ। तो यार आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी उससे बेल आइकन को दबाने के बाद, ठीक है। तो यार मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।